अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की रेसिपी बहुत ही इजी होने वाली है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ये रेसिपी बनेगी, बहुत कम टाइम में। और आपको सारे इंग्रेडिएंट्स आपके किचन में मिलेंगे। हाफ़ के जी चिकन के साथ ये मैं तैयार कर रही हूँ। हाफ़ के जी चिकन मैंने ले लिया है, विद बोन है, बोनलेस की ज़रूरत नहीं है, जो भी हो चलेगा। ओके, मसाले यहाँ पे मैंने जो लिए हैं, 2 पिंच मैंने हल्दी ले ली है, आधा चम्मच मैंने ले लिया है गरम मसाला, एक बड़ा चम्मच मैंने ले लिया है तिक्का मसाला, नमक हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल कीजिएगा, एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। काली मिर्च हाफ़ टी स्पून है और चाट मसाला है हाफ़ टी स्पून। लाल मिर्च है, एक भर के चम्मच मैंने डाल दिया है। ओके जी, ऑयल जो है वो मैं अपनी ज़रूरत के मुताबिक यूज़ करूँगी, बहुत कम, 3 से 4 चम्मच यूज़ होगा। सारे स्पाइसेस मैंने चिकन में डाले हैं। इनको मैं 2 चम्मच ऑयल चिकन में डालूँगी और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लूँगी इवनली। हर पीस पे जो है वो मसाला लग जाए। ऑयल मैंने इसीलिए यूज़ किया ताकि हर पीस पे इवनली जो है स्पाइसेस हमारे मिक्स हो जाएं। ये इजी हो जाता है ऑयल के साथ। और इसको एटलीस्ट मैं 1 घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख दूँगी फ्रिज में। एटलीस्ट 1 घंटा तो चाहिए, अच्छा टेस्ट आएगा। ऑयल मैंने 3 से 4 चम्मच अपने पैन में डाल लिया और पीसेस को मैं रखना स्टार्ट कर रही हूँ थोड़े थोड़े से फासले पे। ओके, आप इस रेसिपी को कुकर में बना सकते हैं, बिल्कुल सेम टेस्ट आएगा, सेम टाइमिंग के साथ। बस आपने ये करना है कि विसल नहीं लगानी उस पर, आपने उसे मीडियम टू लो आपने जो है फ्लेम रखनी है, ना बहुत कम ना बहुत ज़्यादा, बिल्कुल दरमियानी आंच रखिएगा। और ये अपनी ही स्टीम में पकेगा और बहुत ही मज़ेदार चिकन होता है, बिल्कुल टेंडर होता है। 30 से 35 मिनट्स लगेंगे। ओके जी, चिकन पीसेस मैंने रख दिए हैं। अब मैं इसको लिड ऑन इसका करूँगी, ढक्कन दे रही हूँ इस पर और इसको मैं तकरीबन 30 मिनट के लिए दरमियानी सी आंच पे पकने के लिए छोड़ दूँगी। ये अपना पानी छोड़ेगा चिकन और उसी में ही ये कुक होगा स्टीम के साथ। 2 क्लोव मैंने यहाँ पे गार्लिक की रखी है, इसकी बहुत अच्छी सी खुशबू पैदा हो जाती है इसमें, सो दैट्स वाई। ओके जी, लिड ऑन कर दिया मैंने इस पे। तकरीबन 10 मिनट के बाद आप देख रहे हो कि उसमें पानी उसने चिकन ने छोड़ना शुरू कर दिया और स्टीम बनना शुरू हो गया इसमें। इट्स बिन 30 मिनट्स और अपने ही स्टीम में जो है चिकन कुक हो रहा है। आपको पता चलना शुरू हो जाएगा जब हड्डी से थोड़ा सा चिकन सेपरेट होना स्टार्ट हो जाएगा, इट मीन्स कि आपका जो चिकन है वो रेडी हो रहा है। 30 मिनट्स कंप्लीट हुए हैं और मैंने चेक किया है, चिकन हमारा बिल्कुल डन हो चुका है। मसाला बहुत अच्छी तरह उसके ऊपर, मतलब बिल्कुल सेपरेट नहीं हुआ वो चिकन से। इट्स अ रियली इजी और टेस्टी रेसिपी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। 5 मिनट के लिए मैं इसको मज़ीद पका लूँगी लाइक स्टीम दे दूँगी, वटावा पकाना ही है। ओके, अब आप जैसे देख रहे हो कि हड्डी से सेपरेट होना शुरू हो गया चिकन, सो इट मीन्स कि हमारा चिकन बिल्कुल डन हो चुका है। इट्स डन। अब मैं इसको डिश आउट करूँगी। आप इसको केचप के साथ भी सर्व कर सकते हो, आप इसको किसी सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हो और आप इसको किसी मिंट चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो। मैंने बनाई थी चटनी मिंट की, वो दही में, जो कि मेरी बहुत फेवरेट है, सो मैं उसी के साथ इसको सर्व करूँगी आज। आप किसी चीज़ के भी साथ सर्व कर सकते हो। रियली इजी है, इसमें कटिंग की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, कोई इंग्रेडिएंट्स नहीं है। बस आप 30 मिनट्स के लिए इसको अपने स्टोव पे रखें, फ्लेम ऑन करें और बस भूल जाएं फॉर जस्ट 30 मिनट्स, इससे ज़्यादा नहीं भूलेंगे तो फिर तो ख़राब ही हो जाएगा। तो मैंने थोड़ा सा इसको चेक कर लिया था कि अंदर तक जो है डन हो चुका है। सो अब इसको मैं डिश आउट ही करूँगी।
it's almost done. स्टोव से मैंने इसको उतार लिया और अब मैं इसे डिश आउट करूँगी. आप मेरी डिश देख सकते हैं. इसको मैंने थोड़ी सी मेहनत के साथ थोड़ा सा सजाया अपनी प्लेट को. आप भी मेहमानों के आने पे इस तरह से मेहनत कर सकते हैं. घर वालों की तो खैर ही है, लेकिन बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है यूट्यूबर्स को. और आपकी अप्रिसिएशन जो है वो हमारे लिए मोटिवेशन का काम करती है. आप ज़रूर मोटिवेट किया करें, चाहे मैं हूँ या वट कोई भी है, वो बहुत मोटिवेट करती है हमें. आपकी आपकी जो हौसला अफजाई है वो हमारे लिए सब कुछ है. आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको मतलब कोई रेसिपी अगर चाहिए या आपको इसमें कुछ चेंज चाहिए, या आप अपना भी कुछ शेयर कर सकते हैं रेसिपी का. सो आई विल ट्राई. सारे जो पीसेस हैं वो मैंने निकाल के डिश आउट कर लिए और बहुत मज़ेदार स्मेल थी और बहुत ही मज़े का बना था. ज़रूर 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 ट्राई कीजिएगा. वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ डू लाइक माई वीडियो, डू शेयर माई वीडियो. हियर यू गो. मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है. आज मैंने बहुत मेहनत की है. गार्निशिंग पे बस मुझे टाइम लग गया था. यस, इट्स डन. अब मैं इसको सर्व करूँगी. जो मैंने अपना रायता बनाया था उसके साथ मैं इसे सर्व करूँगी. मेहमानों के आने पे आप इतना जो है डेकोरेशन कर सकते हैं, अच्छा लगता है. रायता मैंने तैयार करके पहले ही रख लिया था सेपरेटली. अब मैं आपको वो उसके साथ रख के दिखा दूँ. बड़ी मेहनत की है. Thank you so much for watching my video. Please share it, subscribe my channel. Allah Hafiz.